आज मैं आपको KGF फिल्म की रिंगटोन बजाना सिखाऊंगा। आप मेरी उंगलियों को कॉपी करना दोस्तों। हमें जाना है सिर्फ B4 पर। आप आई होप दोस्तों आप मेरी कॉपी को सीख ही गए होंगे दोस्तों। एक बार आपको फिर से करके दिखा रहा हूँ स्लोली। आपको पहले इस पर 2 बार इस पर करना है, 12वें इसके करने बाद आपको 5 पर जाना है। इसको ऐसा कर वाले इसको अपने होगा। अब मैं आपको जल्दी तक पैदा के उल्टे चश्मा की टून के बारे में KGF बता रहा हूँ।